आंधी आई तो मुझे देखो घोंसला उड़ गया। देखो है बेचारा छोटा सा बच्चा है, इतनी तेजी तूफान आया है, जला भी रहा है बहुत तेजी। जला ले हो क्या तुम? देखो कितना छोटा बच्चा है। ये की हाँ बहुत सारे सब जी तूफान में सब उड़ गए हैं, बहुत सारे थे और बेचारे देखो जानवरों को कितनी दिक्कत होती है बरसात में और तूफान में। तुम मम्मी मेरे घर पे रहना ठीक है। जला रहे हो तुम, जला रहे ठीक है चलो।